प्रोग्रामिंग सीखना है या कि आप पीएलसी से रिलेटेड प्रोग्रामिंग के जो फंडामेंटल्स होते हैं, जैसे लैचिंग, अनलैचिंग, राइजिंग, फॉलिंग, कुछ बहुत फंडामेंटल, हर एक प्रोग्राम के अंदर एक फंडामेंटल प्रोग्रामिंग होता है। उससे ही आप प्रोग्रामिंग को एक इनोवेटिव प्रोग्रामिंग आप क्रिएट कर सकते हो, किसी भी आइडिया को इजीली कन्वर्ट कर सकते हो। तो उसके लिए आपको फंडामेंटल पता होना चाहिए दोस्तों। इसके अंदर मैंने फंडामेंटल के लिए काफ़ी सारी वीडियो बना रखा है। पीएलसी में फंडामेंटल के लिए वायरिंग कैसे, फंडामेंटल ऑफ वायरिंग का बना रखा है, उसके ऊपर मैं दिखाता हूँ दोस्तों। एक बार अपने यूट्यूब चैनल के अंदर दोस्तों हमने पीएलसी के अंदर राइजिंग एंड फॉलिंग का भी कर रखा है। और उसके बाद मैंने लगभग मेरे पीएलसी के लगभग 50+ वीडियो अवेलेबल है, जो सारे सॉफ्टवेयर पे भी अवेलेबल है। उसके बाद पीएलसी वायरिंग, पीएलसी सारे A to Z है, फंडामेंटल ऑफ पीएलसी वायरिंग, मैंने सारे वीडियोस कंटिन्यूस बनाए हैं पीएलसी पे। तो मैं वीएफडी पे, उसके बाद इंटर कॉन्ट्रैक्टर्स पे, रिले पे और कॉन्ट्रैक्टर वीएफडी इंटरनल पार्ट्स, लगभग मैंने बहुत सारे वीडियो अपने यूट्यूब चैनल पे अपलोड कर चुका हूँ। तो आपसे यही रिक्वेस्ट करूँगा कि आप एक बार यूट्यूब चैनल पर जरूर विजिट करके अपने अकॉर्डिंग वीडियो देखें और आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। और मैं इनोवेटिव वीडियो अपलोड करता हूँ। सारे वीडियो प्रैक्टिकल है, कोई सी भी थ्योरेटिकल नहीं है, सारे प्रैक्टिकल वीडियो ही मैं बनाता हूँ और प्रैक्टिकल बताता हूँ। तो ओके दोस्तों, चलते हैं आज लैचिंग अनलैचिंग की बात करते हैं। दोस्तों पहले हम लैचिंग अनलैचिंग का एप्लीकेशन करेंगे, उससे पहले लैचिंग अनलैचिंग होता क्या है वो मैं बता देना चाहता हूँ आपको क्लियरली। दोस्तों लैचिंग अनलैचिंग ये होता है कि आपने किसी भी बटन को दबाया तो लाइट एक जल गई, ठीक है, फिर आप उस बटन को कितना भी दबाओ तो वो लाइट बंद नहीं होगी। जैसे आपने एक बार जैसे इस बटन को आपने दबाया तो ये हमारी लाइट जल गई। अब ये लाइट, इस बटन को आप दबाओ, कितना बार दबाओ छोड़ तो ये लाइट नहीं बंद होगी। तो उसको बोलते हैं लैचिंग, जिसको एक और नॉर्मल भाषा में बोलते हैं होल्डिंग। एक बार दबाया, ये होल्ड हो गई, ये होल्ड होकर जलना शुरू कर दिया, अभी बंद नहीं हो सकती। बंद होने के लिए एक और कोई सा बटन आपको यूज़ करना पड़ेगा। ये बटन से ये सिर्फ चलेगी और बंद नहीं हो सकती। दोस्तों एक होता है अनलैचिंग। अनलैचिंग का मतलब ये है कि जैसे ये लाइट हमारी जल रही है, जैसे आपने ये बटन दबाया तो ये लाइट बंद हो गई। अब ये लाइट, अब कितना भी इस बटन को दबा ऑन ऑफ करो तो ये लाइट दोबारा नहीं जलेगी। तो उसको बोलते हैं अनलैचिंग, इसको बोलते हैं अनहोल्डिंग। जो जैसे बटन दबाया लाइट जलने लगी, उसके बाद फिर बटन दबाया, फिर दबाया तो कोई कुछ इफेक्ट नहीं पड़ा उस लाइट का, फिर जल गई, उसको बोलते हैं लैचिंग। और लैचिंग का मतलब जैसे आपने बटन दबाया और लाइट बंद हुई, उसके बाद ये नहीं जलेगी। अब कितना भी इस बटन को दबा लो, इसके लिए एक एक्स्ट्रा बटन यूज़ करना पड़ेगा जिसकी हेल्प से फिर ये जलेगी और फिर इसको दबाओगे तो बंद होगी। तो दोस्तों इसको बोलते हैं लैचिंग। लैचिंग का मतलब किसी भी चीज़ को एक बार में जला देना और उसके बाद उस बटन का काम ख़त्म हो गया। किसी भी एप्लीकेशन को एक बार में चला देना, बंद कर देना, उसके बाद उस बटन का यूज़ ख़त्म, उसको बोलते हैं अनलैचिंग। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं जो है प्रैक्टिकल ही बात करूंगा ना, ये तो मैं थ्योरेटिकली आपको समझा रहा हूँ। अब प्रैक्टिकल मैंने एक प्रोग्राम क्रिएट करूंगा, उस प्रोग्राम में आपको समझाऊंगा लैचिंग अनलैचिंग कैसे करना, होल्डिंग अनहोल्डिंग कैसे करना। ओके दोस्तों अब आते हैं हम, ये फिगर क्या बता रहा है। दोस्तों हमने एक AC वोल्टेज लिया, 2 AC बल्ब लिया है। हमने क्या कि ये बटन दबाया तो मेरा ये बल्ब जल जाएगा, ये बल्ब बंद हो जाएगा। फिर मैंने बटन दबाया 2 बार तो ये लाइट हमारी जल रही थी बंद हो जाएगी, अब फिर ये जलने लगेगी। मतलब एक बार बटन दबाया तो ये लैच हो गई, ये लैच कर गई, जल गई, और ये अनलैच कर गई। दोबारा बटन दबाया तो क्या होगा, ये अनलैच कर जाएगी और ये लैच कर जाएगी, मतलब ये ऑन हो जाएगी, ये ऑफ हो जाएगी, और फर्स्ट टाइम ये ऑन हो जाएगी, ये ऑफ रहेगी, और फिर दबाया तो फिर ये ऑफ हो गई, फिर ये ऑन हो गई। तो इसका मतलब है कि हमने एक बटन से 2 बल्ब को लैच अनलैच करवा रहे हैं। तो इसको बोलते हैं, इसमें अगर एक बार दबाया तो ये लैच की, ये अनलैच कर गई, या दोबारा दबाया तो ये अनलैच करेगी, ये लैच करेगी, मतलब ये ऑफ हुई ऑन हुई। तो इसे बोलते हैं काउंटिंग लैचिंग। अब एक और आता है दोस्तों कि जैसे मैंने ये बटन दबाया एक बार, उसके बाद मैं दबाया बटन, उसके बाद क्या होगा कि एक बार मैंने दबा दिया बटन को, और उसके बाद ये जो है ना, उसके बाद ये मैंने जैसे दबा के रखा है इस बटन को, उसके बाद क्या होगा कि ये हमारा जो ये वाला है ये जलने लगेगा और ये ऑन हो जाएगा, ये ऑफ रहेगा। फिर कुछ टाइम के बाद ये ऑफ हो जाएगा, ये ऑन हो जाएगा। तो इसका मतलब हुआ कि इसको हमने क्या किया, टाइमिंग लैच अनलैच करवाया। जैसे हमने एक यूज़ किया टाइमर का, 10 सेकंड में ये 10 सेकंड तक ये चलता रहेगा, 10 सेकंड के बाद ये बंद हो जाएगा, ये जल जाएगा। तो
तो ये प्रोग्राम में हम चलते हैं, प्रोग्राम क्रिएट करते हैं और आपको अच्छी तरह समझाता हूँ उस प्रोग्राम में, और पिछली चीज़ आपको समझ में आ जाएगा। होल्डिंग और होल्डिंग बता दें, लचिंग अनलचिंग बता ऑन ऑफ। दोस्तों हम एक सॉफ्टवेयर पर आ चुका है, डेल्टा का ये सॉफ्टवेयर है जिससे प्रोग्राम क्रिएट करके किसी भी डेल्टा के पीएलसी में हम डालते हैं RS-232 के हेल्प से। तो चलो दोस्तों मैंने एक न्यू पेज ले लिया, अब हम आपको समझेंगे लचिंग अनलचिंग क्या होगा। दोस्तों हमने एक बटन ले लिया, ओके, ये हमारा बटन है, ओके दोस्तों, ये हमारा बटन है, आप समझिए दोस्तों, ये हमारा बटन है। ये एक हम लाइट ले लेते हैं दोस्तों, एक लाइट ले लेते हैं Y1, ये हमारा एक लैंप है। जैसे ये बटन दबाऊंगा तो ये लैंप जल जाएगी, और जैसे अब फिर इसके बाद जैसे ये बटन दबाया तो ये लैंप जल जाएगी। उसके बाद मैं इसको ऑफ करूँ या ऑन करूँ तो इससे कोई फर्क नहीं, ये जलती ही रहेगी, ओके दोस्तों। नेक्स्ट चीज़ ये होगा कि ये होल्डिंग करवा दूंगा इसको, इस बटन से, जैसे इसको दबाया कि ये जलना शुरू कर देगी। उसको दबाओ या ना दबाओ, कितना भी दबाओ तो इसको कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, ओके दोस्तों। एक और लेते हैं X1, ओके दोस्तों, इसमें लेते हैं Y0, ओके दोस्तों। अब मेरा क्या है कि जैसे ये बटन इससे मैं होल्डिंग करवाऊँ, इससे लच करवाऊँगा Y1 को, इससे अनलच करवाऊँगा Y0 को। मैंने अच्छा इसको भी Y1, इसको दोस्तों अभी मैं चाहता हूँ कि 2 बल्ब ले लेते हैं, इसको लच करवाएंगे, इसको अनलच करवाएंगे, ओके दोस्तों। इसको लच करवाएंगे, इसको लच, इसको अनलच करवाएंगे, इसके हेल्प से, इसी के हेल्प से। तो दोस्तों अब हम आगे हैं, हमने ले लिया। अब इसको होल्डिंग करवाने के लिए हमें एक इनपुट लेना पड़ेगा, तो हमें Y1 का ही इसी का एक एनो पॉइंट लेना पड़ेगा, उसके हेल्प से हम इसे होल्डिंग कराएंगे, ओके दोस्तों। अब यहाँ पे भी आ जाता है, यहाँ पे हम ले लेते हैं Y0, इस कॉन्टेक्टर का एक एनो पॉइंट ले लेते हैं और इसके ऊपर से हम इसको कर देते हैं दोस्तों, ओके। अब मेरा क्या अपना फोकस क्या है कि जैसे मैं ये दबाऊंगा तो ये होल्ड हो जाएगी, और जैसे फिर ये होल्ड हो जाएगी, फिर अगर मैं इसको दबाऊंगा तो ये होल्ड, मतलब ये इसको दबाने के बाद भी ये जैसे ही इसको मैं दबाया, इसको दबाया तो होल्ड, इसको दबाया तो जलती रहेगी। जैसे मैं इसको दबाऊंगा तो ये क्या होगा, इससे दबाने से ये होल्ड हो जाएगी और पर इसको अनहोल्ड कर देगी, माने इसको अनहोल्ड कर देगी, ओके दोस्तों। चलो अब हम ये एक प्रोग्राम के करते हैं। जैसे मैंने इसको दबाया, एक चीज़ और मैं बता देना दोस्तों, इसको आप एक इंटरलॉकिंग, आप जानते होंगे इंटरलॉकिंग का मतलब ये होता है कि एक कॉन्टेक्टर दूसरे कॉन्टेक्टर से इंटरलॉक कर दिया जाता है। ये अगर ऑन होगा तो इसको ऑफ कर देगा, ये ऑन होगा तो इसको ऑफ कर देगा, ये ऑफ होगा तो इसको ऑन कर देगा। तो उसको ही लैचिंग बोलते हैं। लैचिंग का मतलब कि एक दूसरे को कम्बिनेशन होना चाहिए, एक दूसरे को ऑफ करवा रहा हो। इसमें कई तरह का लैचिंग, टाइमर लैचिंग होता है, काउंटर लैचिंग। तो मेरा ये माना है कि अब मैं क्या करूँगा, ये बटन दबाऊंगा तो ये ऑन हो जाएगा, और फिर ये भी ऑन हो जाएगा, पर ये ऑफ रहेगा। इसको मैं दबा दूंगा तो तब भी सिग्नल आता है, मतलब ये ऑफ हो जाएगा। जैसे मैं इसे ऑफ करूँगा वैसे ये ऑन हो जाएगा, ओके दोस्तों। इसमें एक NC पॉइंट, और उससे मैं आपको समझाता, ओके दोस्तों। तो हमें इसका एक NC इसमें लगा देते हैं, ओके दोस्तों, इसका एक NC इसमें लगा देते हैं। तो हमने NC ले लिया। अब ये ले लेता हूँ Y1 का NC, और इसमें भी डाल देते हैं, हम डाल देते हैं ये Y0 का NC। तो ये क्या होगा, जैसे ये ऑन हुआ तो ये इसको ऑफ कर देगा, ओके दोस्तों। अब इसको कंपाइल कर लो, प्रोग्राम चेक लो, प्रोग्राम में कोई एरर तो नहीं है। अब इसको क्या करते हैं, सिमुलेटिंग करते हैं, मतलब इसको PLC में कैसे काम करेगा वो चेक करते हैं। चलो दोस्तों, चला हम चेक करना शुरू करेंगे। स्टॉप है। अब इस PLC देखो दोस्तों, क्या है कि NC हमेशा ऑन होता है, जैसे उसको आप ऑन करोगे तो वो ऑफ हो जाएगा। जैसे मैंने इस बटन को ऑन किया तो ये क्या हुआ, लैच कर गई, पर ये अनलैच हो गया। आप एक मिनट दोस्तों, अभी मैं आपको समझा दूंगा। और देखो दोस्तों, अब मैंने एक बार दबाया, ये लैच कर गई। अब इसे दबाऊँ, ऑन करूँ या ऑफ़ करूँ, या ऑन करूँ या ऑफ़ करूँ, तो इससे कोई इफेक्ट ही नहीं पड़ रहा है, इसको कोई इफेक्ट नहीं पड़ रहा है। पर इसको कोई इफेक्ट दोस्तों, इसको कोई इफेक्ट नहीं पड़ रहा है। इसको ऑन करूँ या इसे मैं ऑन करूँ या ऑफ़ करूँ, इसको कोई इफेक्ट नहीं पड़ रहा है। पर इसे
जैसे मैं ऑन करूँगा ये क्या हुआ आप देख लो दोस्तों, अब खुद ही देख लो। जैसे मैं इसे ऑन किया तो ये क्या हुआ, ये अनलैच हो गया, ये लैच कर गया। अब जैसे इसे ऑफ करूँगा ये, अब ये देखो, अब ये दोनों एक साथ। अब इसको क्या करना पड़ेगा मुझे, अब इसको लैच ऑन करवाना है। मैंने इसको ऑन करवा दिया। अब इसको मैं कुछ भी करूँ, ऑन ऑफ कुछ भी करूँ तो इसको कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। जैसे मैं इस कॉन्ट्रैक्टर को ऑन करवाऊँगा, जैसे मैं इस कॉन्ट्रैक्टर को ऑन करवाऊँगा, इस ये वाला कॉन्ट्रैक्टर को, तो वैसे ही इसको ऑफ कर देगा। इसका ये Y0 का NC है ना, ये NO बन जाएगा। अभी ऑन है ना, ये ऑफ है तो इसको ऑन करने दे रहा है। इसको होल्ड होने दे रहा हो, माने इस बटन से ये लैच हो गई और ये अनलैच हो गया, इसके कारण ये यहाँ से अनलैच हो गया। अब जैसे इसको मैं लैच कराऊँगा, माने इस कॉन्ट्रैक्टर को ऑन करूँगा, वैसे उस कॉन्ट्रैक्टर को ये ऑफ कर देगा। ये देखो ये ऑन हुआ, अब उस कॉन्ट्रैक्टर को इसने ऑफ कर दिया। ओके दोस्तों, एक ये प्रोग्राम हुआ। अब चलते हैं काउंटर बेसिस लैचिंग अनलैचिंग कैसे करना है। काउंटर बेसिस लैचिंग अनलैचिंग मैंने आपको बताया ना कि एक बार दबाने पर एक बार दबाने पे एक ऑन हो, और फिर मैंने सेकेंड बार दबाया तो मेरा वो बंद हो जाए, मतलब एक लैच हो जाए एक अनलैच हो जाए। उसके लिए प्रोग्राम के लिए दोस्तों हमें क्या करना है, सबसे पहले एक बटन लिया है, ये हमारा एक पुश बटन है। ओके दोस्तों, और एक हमने CNT स्पेस C1 स्पेस K2 एंटर। ओके दोस्तों, अब एडिट करने की जरूरत ही नहीं मुझे, ये एडिट करने की जरूरत है नहीं। अब मुझे क्या करना है, इंसर्ट या इसको डिवाइस कमेंट। अब इस डिवाइस में कमेंट लेता है, ये पुश बटन है, पुश बटन PB। ये हमारा हमने पुश बटन एक ले लिया। तो हमने आपको क्या बताया कि जैसे इसको दबाऊंगा तो एक होल्ड हो जाएगा, एक लैच कर जाएगा, एक अनलैच कर जाएगा। फिर मैं दबाऊंगा तो उस आपस में इंटरचेंज, वो लैच अनलैच हो जाएगा। उसी का फंडा अभी इस वीडियो में आप इस टॉपिक को देखो तो आपको समझ आएगा। अब मेरे क्या है कि मैं एक ले लिया C1 स्पेस, ये हमारा एक कोई सा आप ले लो, आपकी मर्जी, हमने Y ले लिया। एक और लेते हैं NC C1। अब इस दोस्तों क्लियर हो जाएगा कि लैच अनलैच हमने कैसे किया। एक नॉर्मली होल्डिंग के हिसाब से लैच अनलैच किया। अब काउंटर बेसिस अनलैच लैच करते हैं, उसके बाद एक टाइमर बेसिस अनलैच और लैच करेंगे। इससे आपको प्रोग्रामिंग स्किल्स इसके हेल्प से आप किसी भी प्रोग्राम को एप्लीकेशन में क्रिएट करोगे तो ये दो बहुत इम्पोर्टेंट होता है कि काउंटर से लैच करवाना है कि इससे लैच करवाना, बहुत चीज़ आपको। तो इस चीज़ को मैंने आपको डिफाइन ही कर दे रहा हूँ कि आपको बाद में दिक्कत ही ना हो। ओके दोस्तों, तो अब हमें Y1। ओके दोस्तों, अब क्या है कि जैसे मैं पुश बटन दबाऊंगा तो ये जो है ना, ये वाला Y1 ऑन हो जाएगा और ये ऑफ हो जाएगा। फिर एक बार दबाऊंगा तो ये क्या होगा, ये ऑन हो जाएगा Y1 और ये ऑफ हो जाएगा। ओके दोस्तों, अब समझिए। अब इसको कंपाइल कर देते हैं, मतलब कि प्रोग्राम में कोई एरर तो नहीं है। अब हो गया। अब चलते हैं PLC में डालते हैं। हम PLC में डाल दिए। अब इसको PLC में कैसे काम करेगा वो अब हम चेक कर लेते हैं। बाई 2 ये हाई स्पीड। ओके दोस्तों, अब क्या है कि जैसे मैं इसको एक बार दबाया, अब ये तो उसके बाद दोस्तों ये होल्ड हो चुका है। एक बार दबाया, अब ये होल्ड ही है। अब जैसे मैं दोबारा दबाऊंगा इसे तो ये ओके दोस्तों, अब देखा आपने क्या हुआ, ये अनलैच कर गया, ये लैच कर गया। अब इसको कितना भी मैं दबाऊं
या ना दबाऊं उससे कोई भी फ़र्क इसमें नहीं पड़ने वाला। ओके दोस्तों, ओके दोस्तों, अब एक ये चीज़ तो आपको समझ में आ गया कि जैसे मैं इसे एक बार दबाया ये ऑन हो गया और दोबारा मैं दबाऊंगा तो ये ऑन हो जाएगा, ये ऑफ हो जाएगा। तो इसका मतलब ये है कि हमने काउंटर लिया और इसको मैंने लैचिंग अनलैचिंग करवा दिया काउंटर से। अब दोस्तों अब चलते हैं एक और आप टाइमर बेसिस सर्किट लेते हैं, उससे अनलैच करवाते हैं। जैसे मैं पुश बटन दबाऊंगा उसके बाद 10 सेकंड के बाद ये सर्किट एक ऑन हो जाएगी, दूसरी एक लैच हो जाएगी, दूसरी अनलैच हो जाएगी। चलो आप दोस्तों एक टाइमर बेसिस सर्किट डिजाइन करते हैं। आ जाओ आप टाइमर बेसिस। मैंने एक बटन ले लिया X1, एक पुश बटन है हमारा, उसके बाद एक TMR स्पेस T1 एक टाइमर है और उसका जो है 5 सेकेंड हम ले लेते हैं, 5 सेकेंड। ओके, ये टाइमर ले लिया। अब मैं लेता हूँ एक नैनो और एक आउटपुट लेते हैं Y0 और एक लेते हैं, अभी समझ में आ जाएगा दोस्तों आपको। ये हमें X1 नहीं लेना पड़ेगा, हमें यहाँ पे लेना पड़ेगा T1। टाइमर से आप टाइमर बेसिस कर रहे हो तो टाइमर तो लेना पड़ेगा ना आपको। और एक NC टाइमर ले लो आप, इसमें भी यहाँ से अभी ले सकते हो, टाइमर 1 ले लो, अपने NC ले लिया। आप एक Y0 और Y1 दो कॉन्टेक्टर है। अब मेरा क्या है कि जैसे मैंने पुश बटन दबाया उसके बाद ये क्या होगा, 5 सेकेंड बाद ये तो ये वाला 5 सेकेंड तक ये ऑन रहेगा, उसके 5 सेकेंड पूरते ही ये ऑफ हो जाएगा, ये ऑन हो जाएगा। मतलब ये लैच जैसे मैंने बटन दबाया तो ये लैच हो जाएगा और जैसे मैंने बटन छोड़ा तो ये बटन दबा के 5 सेकेंड छोड़ दिया तो ये क्या होगा, ये अनलैच कर जाएगा और ये लैच कर जाएगा। ओके दोस्तों, कंपाइल कर लेते हैं प्रोग्राम। हमने कंपाइल कर लिया प्रोग्राम। अब चलो PLC डाउनलोड करते हैं PLC। अब देखो दोस्तों, अब बटन जैसे आप दबाया अब ये तो ऑन ही है। ओके, ये हाई स्पीड में दोस्तों इसने काउंट कर दिया। अब देखो दोस्तों, जैसे मैं बटन दबाऊंगा यहाँ पे देखना टाइम चलेगा 5 सेकेंड। अब 5 सेकेंड में ये देखो जैसे 5 सेकेंड पूरा ये क्या हुआ, ये अनलैच हो गया, ये लैच कर गया। ओके दोस्तों, एक चीज़ मैं इसका टाइम का देखता हूँ, टाइमर का। रुक जाइए दोस्तों, अभी 1 सेकेंड मुझे दीजिए। इस टाइमर को मैं थोड़ा इस टाइमिंग थोड़ा बढ़ाना पड़ता, कुछ इसको 25 सेकेंड दे देता हूँ। ओके, अब समझ में आया, ये जल्दी कर था, आपको समझ में नहीं आ रहा था इसलिए मैं इसका टाइमिंग थोड़ा बढ़ाया हूँ। 5 सेकेंड बहुत कम होता है, बहुत स्पीड में कर लेता है टाइमर। अब देखो दोस्तों, जैसे 25 पर देखिए अनलैच कर गई। अब एक बार देखा, फिर से रिपीट करता हूँ उसे। आप देखो, ये मैंने जैसे बटन दबाया, अब देखो ये तो लैच है। अब देखो जैसे अनलैच कर गई ना, ये अनलैच कर गई, ये हमारा ये जो है अनलैच कर गया 25 सेकंड बाद, ये लैच कर गया। तो हमने टाइमर बेसिस लैचिंग करवाया, काउंटर बेसिस लैचिंग करवाया, एक नॉर्मली लैचिंग करवाया, वो 3 प्रोसेस से हमने लैचिंग करवाया। ये 3 प्रोसेस ही इम्पोर्टेंट है, ये 3 प्रोसेस से ही पूरी सर्किट को डिज़ाइन, पूरी प्रोग्रामिंग क्रिएट किया जाता है। तो दोस्तों आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा। तो दोस्तों मैं यही रिक्वेस्ट करूँगा कि आप एक बार यूट्यूब चैनल पर मेरा यूट्यूब चैनल है इस पर जरूर आप विजिट करें एक बार दोस्तों। काफ़ी सारी वीडियो अवेलेबल है, प्रैक्टिकल वीडियो सारे अवेलेबल है, और देख के आप देखें और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें इस टाइप की वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए। बस यही कहूँगा, सारे वीडियो प्रैक्टिकल है दोस्तों, कोई भी थ्योरेटिकल बहुत कम के बराबर वीडियो है, सारे वीडियो हमारे प्रैक्टिकल ही अवेलेबल है दोस्तों। तो ये मैं यही कहूँगा कि आप एक बार मेरे यूट्यूब चैनल जरूर विजिट करें। PLC रिलेटेड बहुत सारे वीडियो, मतलब आप एक बार यूट्यूब चैनल पर क्रिएट करो तो बहुत सारे आपको वीडियो मिलेगा जिससे आप अपने स्किल्स को इम्प्रूव कर पाओगे। ओके दोस्तों, थैंक यू फॉर वॉचिंग।